हेलो एवरीवन। आज हम लोग एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे, जो है CSIR के जो एग्ज़ाम्स होते हैं उनका पेपर पैटर्न क्या होता है, और मैंने जो एग्ज़ाम्स क्लियर किए हैं उसके बारे में हम बताएंगे आपको। तो जिसमें CSIR का एक एग्ज़ाम था IITR, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टॉक्सिकोलॉजी रिसर्च, जो कि लखनऊ में स्थित है। और इसका जो है मेरा जो रिटन एग्ज़ाम था वो क्लियर हो गया था, और जो टाइपिंग टेस्ट वो उन्होंने 7 दिन के अंदर ही लगा दी थी। तो क्योंकि जो टाइपिंग ये मांगते हैं वो 35 वर्ड पर मिनट आती है, तो मेरा जो स्पीड आया था वो वहाँ पे वो 32 वर्ड पर मिनट आया था। वो एग्ज़ामिनेशन हॉल में नर्वसनेस के कारण स्पीड कम हो गई। तो वहाँ के जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो आप हमसे कमेंट सेक्शन में करके पूछ सकते हैं कि टाइपिंग कैसे होती है, उनके इंस्ट्रक्शंस क्या होते हैं, इन सब के बारे में हम आपको बता सकते हैं। तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे इसके बारे में जो भी क्वेश्चन हो आप मुझे लिखिएगा। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो इसमें जो है जो पोस्ट निकलती हैं वो जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट की होती हैं, और 3 डिपार्टमेंट होता है, एक जनरल का होता है, एक फाइनेंस एंड अकाउंट्स का होता है, और एक स्टोर एंड परचेजेस का होता है। तो जिसके लिए मैंने अप्लाई किया था वो EWS 1 पोस्ट थी, एक ही पोस्ट थी, उसके लिए मैंने अप्लाई किया था। और इसमें जो टोटल फॉर्म पड़े थे वो 35,000 फॉर्म पड़े थे इसमें, और लगभग 26,000 ने पेपर दिया था। और इसमें से आप पोस्ट देखिए कितनी कम है, 2, 2, 4, एक 5 और एक 6 पोस्ट हैं टोटल, जिसमें से मैंने सिर्फ एक पोस्ट के लिए एलिजिबल था मैं, और उसी पे अप्लाई किया था जो कि EWS रिलेटेड था। और इसके लिए इतने कैंडिडेट्स पेपर दिए, और इसमें जो है सिर्फ 20 लोगों को टाइपिंग के लिए बुलाया गया था। और ये बताएंगे कि ये जिसमें टाइपिंग के लिए बुलाया गया था, तो इसमें मेरा टाइपिंग जो है क्लियर हो गया था। और ये रहा हमारा एडमिट कार्ड, जो कि टाइपिंग टेस्ट के लिए था, टाइप टेस्ट है ना। ये देखिए, एडमिट कार्ड फॉर प्रोफिशिएंसी इन कंप्यूटर टाइप एंड स्पीड टेस्ट, जिसमें देखिए मेरा नाम, और ये हम EWS कैटेगरी से अप्लाई किए थे, और इंग्लिश ये टाइपिंग 35 वर्ड पर मिनट की थी। और डेट कब था? 19 मई 2025 को सुबह 8:30 बजे। और ये कहाँ पे हुआ था मेरा? अलीगंज, लखनऊ में ही हुआ था मेरा टाइपिंग टेस्ट। ठीक है। तो ये देखिए रिज़ल्ट में, अगर मेरा रोल नंबर आप देखना चाहेंगे तो रोल नंबर मेरा ये रहा 2707431। और यहाँ पे देखिए 2707431 है ना। ये इन्हीं का रिज़ल्ट है। देखिए CSIR IITR, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टॉक्सिकोलॉजी रिसर्च के रिज़ल्ट में ये मेरा रोल नंबर रहा 2707431। ठीक है। तो आपको जो भी जानकारी चाहिए इस पेपर के रिगार्डिंग, हम बिल्कुल मदद करेंगे कि आपका रिटन एग्ज़ाम क्लियर करवा दें। और टाइपिंग रिलेटेड भी जो भी इन्फॉर्मेशन चाहिए वो भी आप पूछिएगा, कमेंट करिएगा, उसके बारे में भी आपको हम पूरा बता सकते हैं। तो इसमें जो पेपर होता है वो 2 तरह के पेपर होते हैं, पेपर 1 और पेपर 2, है ना। पेपर जो होता है वो OMR बेस्ड होता है, और स्टैंडर्ड इसका 10+2, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 200, और जो टोटल टाइम मिलता है वो 2 घंटा 30 मिनट मिलता है। जिसमें पेपर 1 में क्या था? मेंटल एबिलिटी टेस्ट। इसमें 100 क्वेश्चंस होते हैं, हर एक क्वेश्चन 200 नंबर का होता है, और कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। सॉरी, हर एक क्वेश्चन नहीं, टोटल जो मैक्सिमम मार्क्स है वो 200 होते हैं। मतलब एक क्वेश्चन जो है वो 2 नंबर का होता है। ठीक है। उसके बाद जो आपको उसी के समय, मतलब ये पेपर आप ख़त्म करेंगे उसके तुरंत बाद ही आपको ये वाला पेपर हैंडल कर दिया जाएगा, जिसमें जनरल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश पूछी जाएगी, जिसमें 50 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस और 50 क्वेश्चन जनरल इंग्लिश लैंग्वेज के, है ना। और वो भी 150-150 नंबर के होंगे। ठीक है। तो इसमें इस वाले पेपर में 1 नेगेटिव मार्क फॉर एवरी रॉन्ग आंसर, इसमें ये होता है। तो ये इसके पेपर पैटर्न है। तो इसमें जो मेरे कंबाइंड, पहला तो क्या होता है, पेपर 1 90 मिनट का था, और पेपर 2 जो है अलॉटेड 1 आवर इसके लिए भी था, और ये 90 मिनट्स। तो टोटल कितने हो गए? 2 घंटा 30 मिनट का पेपर था। और इसमें जो है मेरिट, जो कि मेरिट लिस्ट विल बी प्रिपेयर्ड ऑन मार्क्स ऑब्टेन्ड इन पेपर 2। तो जो आप पेपर 2 में जो मार्क्स स्कोर करोगे उसके रिगार्डिंग ही मेरिट लिस्ट बनेगी। तो
पेपर 1 जो है आपका वो सीधा क्वालिफाइंग हो जाता है सिर्फ, और जो पेपर 2 है वो पेपर 2 से ही आपकी जो है मेरिट लिस्ट बनती है। तो मैंने जो मेरे मार्क्स थे वो भी मैं रखा था निकाल के, ये देखिए GS1 और GS2 में जो मेरे मार्क्स थे, GS1 जो कि इंग्लिश था, GS1 जो कि मैथ्स था, सॉरी, GS1 जो कि मैथ्स था उसमें मेरे 118 मार्क्स थे, और जो GS2 था जिनसे मेरिट बननी थी उसमें 177 मार्क्स थे। तो सिर्फ एक 177 मार्क्स पे मेरा रिटन क्लियर हो गया था, है ना, एक पोस्ट के लिए, वो भी EWS कैटेगरी से। और ये हम आपको बता दें, मैंने टाइपिंग मिस करी थी, उसमें जो कैंडिडेट जो सेलेक्ट हुआ उसके मार्क्स 149 मार्क्स थे, है ना। तो अगर आप समझिए, अगर मैं टाइपिंग ठीक से कर लेता तो, क्योंकि समय इन्होंने कम दिया, 7 ही दिन दिए थे टाइपिंग टेस्ट के लिए, और उस समय कुछ और भी पेपर थे मेरे, तो उसमें हम इन्वॉल्व थे। तो अगर ये टाइप टेस्ट के लिए थोड़ा और समय देते तो हो सकता था रिज़ल्ट में कुछ हमारे तरफ पॉजिटिव हो जाता। तो ये रहा, ये सारी डिटेल्स आप चाहें तो देख सकते हैं कैसे क्लियर करना है। वैसे GS2 में ये था और GS1 में हमारा ये स्कोर रहा। ठीक है, चलिए, और जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए इस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग कि क्या पैटर्न है या क्लासरूम में क्या इंस्ट्रक्शंस दिए जाते हैं, वो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए, और आपको पूरा गाइडेंस प्रोवाइड करेंगे। जो भी हम जानते होंगे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन कमेंट के माध्यम से लिख के बताएंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा।